फैक्ट्स। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे बड़े पक्षी के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। शुतुरमुर्ग, जिसे इंग्लिश में ऑस्ट्रिच कहते हैं, यह दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है। यह अफ्रीका के वुडलैंड्स और सवाना क्षेत्रों में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। हालांकि सभी महाद्वीपों के चिड़ियाघरों में शुतुरमुर्ग पाए जाते हैं। इसकी कई शारीरिक विशेषताएं हैं जो इसे अन्य पक्षियों से अलग करती हैं। शुतुरमुर्ग पक्षी होने के बाद भी उड़ नहीं सकता। ऐसा इसके शरीर के भारी वजन के कारण होता है। इसके पंख भी इसके शरीर